Very good morning, student. Today we will read sound of A. Let's start. The word is man, man. Second is can, can. Fan, ran. Van, jan, jan, pan, tan. अब साउंड यहाँ पर आया था an, तो हमने पढ़ा था इसको एन। अब नेक्स्ट साउंड है AG, तो हम इसको पढ़ेंगे एग। अब इसके आगे जो भी वर्ड लगता जाएगा हम उसमें ऐड करते जाएंगे। जैसे RAG, आर को पढ़ेंगे रे, इसको पढ़ेंगे एग, एग, रेग। ऐसे इसे पढ़ेंगे SAG, एस को हम पढ़ेंगे एग, सैग। TAG, एग, टैग। BAG, एग, बैग। अब नेक्स्ट साउंड आता है AD, एड। तो हम इसे पढ़ेंगे SAD, एड, सैड। RAD, एड, रेड। PAD, पैड, पैड। MAD, एड, मैड। LAD, एड, लैड। HAD, हेड, हेड। H की फोनिक साउंड क्या होती है? ह, तो इसे हम पढ़ेंगे एड, हेड। BAD, बैड, बैड। अब नेक्स्ट साउंड आता है AP, ऐप। AP, ऐप। लेट्स स्टार्ट। MAP, ऐप, मैप। LAP, ऐप, लैप। CAP, कैप, कैप। NAP, नैप, नैप। TAP, टैप, टैप। SAP, सैप, सैप। नेक्स्ट साउंड है AT, एट। AT, एट। CAT, कैट। BAT, बैट, बैट। FAT, फैट, फैट। HAT, हैट, हैट। MAT, मैट, मैट। PAT, पैट, पैट। RAT, रैट, रैट। SAT, सैट, सैट। नेक्स्ट साउंड AB, एब। AB, एब। CAB, कैब। DAB, डैब। GAB, गैब। NAB, नैब। TAB, टैब। नेक्स्ट साउंड RAM, रैम। नेक्स्ट साउंड है AM, एम। आर हमने इसमें प्लस किया तो हो गया रैम, रैम। JAM, जैम। HAM, हैम। BAM, बैम। SAM, सैम। DAM, डैम। MAM, मैम। YAM, यैम। नेक्स्ट साउंड ACK, ऐक। इसका साउंड आएगा ACK, ऐक। और ऐक में हमने B प्लस किया तो बन गया ऐक, बैक। ऐक, हैक। JACK, ऐक, जैक। LACK, ऐक, लैक। MACK, ऐक, मैक। PACK, ऐक, पैक। नेक्स्ट साउंड है ASH, ऐश। रीड इट, ASH, ऐश। ऐश में हमने C प्लस किया तो हो गया कैश।
BASH BASH bash, DASH DASH dash, GASH gush gash, MASH mash mash, HASH एश, एच प्लस हुआ हैश, एच का फोनिक साउंड होता है ह, तो हो गया ह ऐश हैश, LASH ल ऐश लैश।